ஆபதாம் அபஹர்த்தாரம் தாதாரம் சர்வசம்பதாம் லோகாபிராமம் ஸ்ரீராமம் பூயோ பூயோ நமாம்யஹம். ஜெய் ஸ்ரீமன்னாராயண், ஜெய் ஸ்ரீராம். பிரிய பகவத் பந்தோ, யஹ சமய பரம் பாவன் ஹை, யஹ கால் அதி உத்தம் ஹை, பாஞ்ச் சௌ சால் கா ஜோ மலின் தா பாரத் கா இதிஹாஸ் பர் உஸ்கோ மிட்டா கர் உஸ்கா உஜ்வல் காந்தி சே துனியா கோ மானவதா கா ஆதர்ஷ் திகானே வாலா சமய் ஹை யே. பாரத் ஜாதி யா ஹிந்து ஜாதி ஐசா ஜோ சீமாயே ஹோத்தே ஹேன் உன்கோ ஹட்டாக்கர் ஜஹான் பி மானவ் ஹோ உன்கோ ஆதர்ஷ் திகாதே ஹுவே வோ ஜீனா கைசா ஔர் ஜான்னா கைசா படனா கைசா சப்சே மில்கர் கைசா ஔர் இஸ் பிரகிருதிக்கே சாத் பி ரஹனா கைசா இன் மூலோங்கோ துனியாக்கோ ஜின்ஹோனே திகாயா த்ரேதாயுகா நாத் பன்கர் ஜின்ஹோனே துனியாக்கோ ஏக ஆதர்ஷமய ஜீவன்கோ திகாயா தா ஐசா ரஹனே வாலே பகவான் ஸ்ரீராம் அப்னா ஸ்தான் பர் ஏக சுந்தர் திவ்ய ஔர் பவ்ய மந்திர் கோ பன்வாக்கர் புனா வஹா பர் துனியா கோ அப்னி திசா திகானே கே லியே பதாரனே வாலா சமய ஹை. தோ அஹோபாக்ய ஹை ஔர் இஸ் சமய மே ரஹனே வாலே ஜோ பி ஹை துனியா மே கஹீ பி ஹோ வோ சப் தன்ய ஹை, வோ ஹை பகவான் ஸ்ரீராமச்சந்திர. கத பாஞ்ச் சௌ சால் சே பகவான் ராமச்சந்திர ஜி கா ஜோ ஜகா ஹை உஸ்கே ஊப்பர் தோடா மலின் லக் கயா தா ஔர் வஹா பர் தூல் சே வோ ஜகா பர் கயே தி உஸ்கோ ஹட்டா கர் ஔர் உஸ்கா காந்தி கோ புனா பிரகாஷ்மான் கர்க்கே ஆபகா ஜோ சர்க்கார் ஹை ஜோ அப்னா பிரீத்தம் பிரதானமந்திரி ஸ்ரீ நரேந்திரஜி மோடி கா நேத்ருத்வமே ஔர் ஸ்தானிக் ஜோ யோகி ஆதித்யநாத் ஜி கா தத்வாவதானமே வோ ராமச்சந்திர பகவான் கா குணோ கோ ஏக் பார் ஃபிர் துனியா கோ திகானே கே லியே ஜோ வியவஸ்தா கி ஹை யே சாக்கார் ஹோனே கா சமய அப் ஆயா ஹை. பந்துவோ, பகவான் ஸ்ரீராம் யே பகவான் ஹை யா தோ மானவ் ஹை, சர்ச்சா தோ ஹோத்தி ஹை. பகவான் ஹோனே சே கர்னே வாலா காம் பஹுத் குச் ஹோத்தே ஹை, லேகின் வால்மீகி பகவான் பதாதே ஹை ராம் அப்னி பாத்தும் சே கஹா ஹை கி மை மானவ் ஹூம். ஆத்மானம் மானுஷம் மன்யே ராமம் சத்ய பராக்கிரமம் தசரதாத்மஜம். வோ போல்தே ஹை மை தோ ஏக் மானவ் ஹூம், முஜே ஏக் பிதாஸ்ரீ ஹை ஔர் முஜே ஏக் ஜன்மஸ்தான் பி ஹை உஸ்கா நாம் ஹை அயோத்யா, மை சரயூ தீர் வாசி ஹூம் இசிலே மை மானவ் ஹி ஹூம். வோ அப்னே கோ மானவ் சம்ஜா பரந்து ஹம் உன்கோ பகவான் மானதே ஹை க்யோ ஐசா? தோ பந்தோ, பகவான் ஆகர் குச் பி கர் சக்தே ஹை லேகின் ஏக் மானவ் க்யா யே காம் கர் சக்தா ஹை? வோ மானவ் ஜானவர் பேட் பௌதே ஔர் ராட்சஸ் வானர் க்யா இன் சப்கே சாத் ஜீவன் சலா சக்தா ஹை க்யா? சப்கோ ஜோட் சக்தா ஹை க்யா? ஔர் சப்கே சாத்
प्यार को बांट सकता है क्या, सबका दुखों को दूर कर सकता है क्या, और सबका प्यार को पा सकता है क्या? सकेगा। इसको सिद्ध करके दिखाया श्री रामचंद्र जी ने। कैसे? वो स्वयं मानव जैसा रहकर। आजकल का मानव ऐसा है, अपने अंदर कोई महत्व नहीं रहते हुए भी सबको दिखाना चाहता है कि मैं भगवान हूँ, और सबको दिखाना चाहता है मेरे अंदर बहुत सारे महत्व हैं। लेकिन वो सब रहते हुए ही उन सबको नहीं दिखाकर मानव जैसा जीवन चला सकता है ऐसा चलाकर उन्होंने आदर्श पुरुषोत्तम बन गया है भगवान श्री राम। उसीलिए मानव यदि मानव जैसा रहना चाहता है तो हमको एक आईना चाहिए, एक आदर्श चाहिए, जिसमें देखकर हम अपने को सुधार सकें, जिसमें देखकर हम अपने को श्रृंगार लगा सकें, जिसको देखकर हम बन सकें, हम इतिहास को एक उपयोगकारी व्यक्ति बन सकें, ऐसा जीवन चलाए रामचंद्र जी ने। और वो असली मानव बन गया। वो 50%, 60%, 70% नहीं, 100% मानवता जहाँ भी है वो है श्री रामचंद्र। क्या होता है, देवता बनने से और एक एक के पीछे दौड़ना पड़ता है। देवता लोग भी दूसरों के पीछे दौड़ने लगे सहायता के लिए, लेकिन एक आदर्श मानव जैसा अपनी सीमाओं को जानकर जीवन चलाया था वो न किसी के पीछे पड़ा है, न किसी की सहायता के लिए दौड़े हैं, परंतु सारी दुनिया उनकी सहायता के लिए उनके पीछे पड़े हैं, सारी देवता उनके पीछे पड़े हैं, राक्षस उनके पीछे पड़े हैं, जंतु उनके पीछे पड़े हैं, उन लोगों की जो श्रमा है, उन लोगों का दुख है, उसको जानकर जहाँ सक हो सकता है उतना उनको सहायता किया रामचंद्र भगवान ने। सुग्रीव को सहायता की, विभीषण को सहायता की, सारे लोगों को सहायता करके उनका प्रेम को कमाया है। यह है मानव जीवन तो चलाना है, सबके साथ रहना है, सबका विकास को चाहना है, और सबको साथ लेकर ही चलना है, और ऐसे चलने में उनका प्यार को कमाकर चलना है। ये है रामचंद्र भगवान ने किया है। और इसीलिए हम चाहते हैं हमको ऐसा एक आदर्श पुरुषोत्तम सामने रहें जिसको देखकर हम प्रेरणा पाए, हम भी उस रास्ते पे चलें। रामचंद्र भगवान अपने को मंदिर बनाने के लिए नहीं कहे थे, वो चाहते भी नहीं थे, परंतु हमको चाहिए। अंधकार में रहने वाले हम लोग हैं, दीप हमको चाहिए। और बोलते हैं दीप्तः सूर्यः इव अंशुभिः, जैसा जो रोशनी से प्रकाशमान सूर्य सारे संसार को तेजस को बांट सकता है, ऐसा राम सबको अपना दीप्ति को, अपना तेजस को बांट सकता है। उसके लिए उनका आस्थान, उनकी उपस्थिति हमारे लिए चाहिए ही। जिसके लिए एक स्थान उनके लिए होना है वो भी अपना स्थान में होना है। रामचंद्र भगवान का जो जन्म स्थान था, जो सरयू वासी, सरयू तीर में रहने वाले अयोध्या का वासी रामचंद्र भगवान थे, परंतु वहाँ पर उस जगह मलिन हो गया था और उस स्थान में बहुत सारे कचरा वहाँ पर गिर गई थी, उसको हटाना था। 500 साल से ये कोशिश हो रही है परंतु अब तक कोई सफलता नहीं पा सके। भाग्य की बात है, माँ भूमाता वो चुनती है लोगों को। आजकल यही धरती माँ मेदिनी अकामयत,
ये भूमि माँ प्रार्थना करके या सोच कर शायद कितने तकलीफ उठाई होगी, वो चाही थी मुझे आजकल एक व्यक्ति ऐसे चाहिए जो मेरे ऊपर रहने वाले निशान को मिटा सकेगा, मेरे ऊपर रहने वाले धूल को हटा सकेगा, वो है अपना प्रीतम प्रधानी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र जी मोदी जी। माँ उनको चुनी है और उनको प्रधानमंत्री बनाई है और उनके साथ मिले हैं जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और विश्व हिंदू परिषद और वहाँ मंदिर निर्माण संस्था और हनुमान जी का भक्तगण, मानवता का प्यार करने वाले जितने भी संसार में लोग हैं, चाहे वो मुसलमान हो, ईसाई हो, या हिंदू हो, या नास्तिक हो, या आस्तिक हो, कोई भी हो, जो मानवता को चाहते हैं, मानवता की रक्षा को चाहते हैं, मानवता का दीप जलते रहना ऐसा जो चाहते हैं, और वो राम लला का जो स्थान वहीं पर बनना है ऐसी प्रार्थना किए हैं और वो आज अब सफल बना है, साकार बना है, वो भी अपना जो न्याय व्यवस्था के अनुसार लीगली और सारी जनता का प्यार से वो अभी न केवल तय हुआ, वहाँ पर मंदिर का निर्माण भी हो गया है और उस मंदिर में राम लला का दिव्य भव्य मूर्ति का भी स्थापना होने जा रहा है। ये कल का निशान को मिटाकर आज की रोशनी से आगे वाले हजारों लाखों साल तक एक आदर्शमय प्रेरणा स्थलील रहेगी और यहाँ से जो भी मानवता को चाहते हैं वे लोग जाति कुल वर्ण मत इत्यादि सीमाओं से आगे आकर उससे ऊपर वो जाकर यही देख सकेंगे कि मानवता क्या होता है, मानव जीवन कैसा चला सकता है, मानव सबको कैसा साथ ले सकता है, मानव सबका विकास के लिए कैसा काम कर सकता है, मानव कैसा आदर से पुरुष बन सकता है। यहाँ है पुरुषोत्तम, इनसे पा सकते हैं मानव मानवीय मूलों को और ये स्थल एक प्रेरणा का एक आदर्श का ऐसा एक जगह है और इसको साकार कर सकें ये उत्तर भारत का ये उत्तर प्रदेश का जो मुख्यमंत्री प्रीतम योगी आदित्यनाथ धन्य हैं। वे अपना जीवन में अपनी ताकत से अपनी शक्ति से राम लला यहाँ आने वाले हैं, इसलिए ये सारी जगह साफ होना चाहिए और इनका सारे परिकर सारे परिसर और सारे परिवार सब शुद्ध होना चाहिए। इस संकल्प से उन्होंने इस जगह में रहने वाले जितने भी कचरा है हटा दिया और यहाँ जितने भी कांटा हैं एक एक को हटा दिया, यहाँ रहने वाले जो कुछ पत्थर इत्यादि को साफ करके इस जगह को परिशुद्ध बनाए, अति उत्तम जगह बनाए। रामचंद्र के बारे में कहते हैं रामो रामो रामयति प्रजानाम अभवन कथाः राम भूतम जगद अभूत रामे राज्यम प्रशासति। जब जहाँ पर रामचंद्र का नाम रहता है, राम लला का गुण कीर्तन करते हैं वहाँ और आनंद ही आनंद रहता है और उसको पाने के लिए लोग तड़पते हैं, राम नाम को रोम रोम में गाते रहते हैं। बंधुओं, आज ऐसी एक स्थिति आई है दुनिया में, चाहे हर कोने में, वो अरब स्थान है, ईसाई स्थान है या और कोई स्थान है, इन सीमाओं को हटाकर सारी जनता, सारी प्रजा, सारा मानव राम नाम से अपने दिल को भरा रहे हैं और राम नाम गा रहे हैं, राम लला पधार रहे हैं और इस
जनवरी 22 तारीख को रामचंद्र भगवान अपना स्थान को सुस्थिर बनाकर और आगे काल के लिए एक सूर्य होकर वहाँ पर विराजेंगे। जो भी इस मानवता को चाहते हैं वहाँ से इसी प्रेरणा को पा सकते हैं। ऐसा पाने के लिए भगवान कृपा करेंगे। कारण ये हैं कि दुनिया का कारण जो रंगनाथ भगवान थे, आजकल दक्षिण में कावेरी नदी के तट पे वो रंगनाथ भगवान रामचंद्र भगवान की उपास्य देवता थे। जब पिताश्री कहते हैं इस भगवान के पास जाकर आप पट्टाभिषेक के लिए उपासना करो, तो रामचंद्र जी की हैं। रामचंद्र भगवान रंगनाथ जी की उपासना करते थे। अरे ये रंगनाथ भगवान है ये सारी सृष्टि का आदि मूल, उनसे कमल निकलता है, कमल से चतुर्मुख आता है, चतुर्मुख के ललाट से रुद्र निकलते हैं, और ऐसा बहुमुख होकर ये सृष्टि होती है। ये वेद की बात है, अपने पुराण की बात है, इतिहास की कहना है। तो ये सृष्टि का आदि मूर्ति है, वो स्वयं ही आकर इक्ष्वाकु वंश में उनका इष्ट देवता बने हैं, उनकी कुल देवता बने हैं। वो ही कुल देवता को बाद में श्री राम लला रावण को जीत कर जब अयोध्या में पट्टाभिषिक्त हुए थे, उस समय में अपनी प्रार्थना से विभीषण इसको रामचंद्र जी से पाए थे और इसको ले जाकर परम पावन कावेरी के तट पे प्रतिष्ठा किए हैं, ऐसा बोलते हैं, इतिहास बता रहा है। तो यही रामचंद्र का कुल देवता होकर इस संसार में मुझे कोई पक्षपात नहीं है, मैं सबका बढ़ाव चाहता हूँ, सबका विकास चाहता हूँ, सबको साथ में लेना चाहता हूँ, ये तो इन्होंने सिद्ध करके बताया। वही आदर्श रामचंद्र को आया, उसीलिए रामचंद्र भी ऐसा रहें सबका प्यार को पा सकें। और उन्हीं की उपासना करने वाले नरेंद्र मोदी जी भी, योगी आदित्य जी भी ऐसे जीवन चलाते हैं, सबको साथ लेकर सबका विकास के लिए, सबको प्रयास को भी उन लोगों ने इकट्ठा करके संसार को बढ़ाव के लिए परिश्रम करते हैं। हम उन सबको बहुत बहुत मंगलाशासन करेंगे और इस अभियान में जीवन देकर जो त्यागशीलता से इस साकार के लिए कारण बने हैं, उन सब के लिए भी मैं भगवान श्री रामचंद्र का श्री चरण में ही प्रार्थना करता हूँ, ताकि उन जीवों को वो सदा अपने स्थान पे रखें। और जो इस कार्यक्रम के सहभागी हैं, जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है, जो विश्व हिंदू परिषद है, जो बजरंग दल है, और ऐसे करोड़ों करोड़ों लोग, उन सबको भी भगवान शक्ति दें, ताकि इस अभियान राम लला का महत्व, मानवता का मोल को और कोने कोने पे ले जाने के लिए ताकत दें। इसी प्रार्थना के साथ हम इस महोत्सव अत्युज्वल बने, दुनिया को भारत जगत गुरु बने, ऐसा हम प्रार्थना करते हुए जय श्री राम, जय श्रीमन नारायण, बोल पवन सुत हनुमान की जय।